अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें और अल्लाह ताला आपको सही सलामत रखे। तो मैंने सोचा आज आपके साथ एक खूबसूरत सा व्यू शेयर कर दूँ। आज यूके में स्नोफॉल हुआ है, उस वक़्त तो नहीं जा सकी मैं, उस वक़्त सो रही थी। तो अब बारिश शुरू हो गई है बाद में, तो मैंने सोचा जल्दी जल्दी से आपके लिए ना थोड़ा सा कैप्चर कर लूं कि ये देखें स्नो पड़ी हुई है इधर। ये देखें मीरपुरी कटवी, अपने चैनल का नाम लिखा हुआ है मैंने, देख सकते हैं। ये हमारी गाड़ी है, इस पे मैंने लिखा है। तो ये देखें, मैं भी और भी हो, अभी मज़ीद कुछ कहा नहीं जा सकता। बहरहाल अभी जब मैं जागी हूँ तो मैंने ये देखा कि इतनी सी बर्फ़ पड़ी हुई है, तो मैंने सोचा कि आप सब दोस्तों के साथ ये शेयर कर दूँ, ये एक व्यू। तो मैंने कहा था आप सबको कि मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो थैंक यू आप सबका मेरी वीडियो को वॉच करने के लिए। काफ़ी पड़ी हुई है बर्फ़, तो मैंने सोचा थोड़ी सी आप सबको भी दिखा दूं। ये देखिए, ये देख सकते हैं आप बर्फ़ जो